وأحدثت هذه الجوانب المتناقضة جانب تربيته ودراسته الإسلامية وجانب الواقع المرير والمشاهد القاسي صراعا في نفسه حول قلمه إلى شلال يتدفق بقوة وينحدر بقوة فصدرت هذه المقالات في أسلوب قوي ملتهب ونتيجة كل صراع نفسي رافقته قدرة بيانية وقلم سيال رشيق وثروة لغوية. وأحدثت هذه الجوانب المتناقضة, اور یہ متضاد پہلو جو ہم نے بیان کیے صاحب کتاب کی زندگی کے, جوانب سے مراد کن کے پہلو؟ صاحب کتاب کی زندگی کے متضاد اور متناقض پہلو. انہوں نے پیدا کر دیا, احدثت پیدا کر دیا, ان متضاد گوشوں نے, متضاد پہلوؤں نے پیدا کر دیا. وہ متضاد پہلو کیا تھے؟ جانب و تربیت ہی, ایک طرف تو ان کی تربیت تھے, وہ دراست الاسلامیہ اور اسلامی مطالعہ ہے, تو ایک طرف یہ پہلو ہے جانب و ان کی تربیت اور اسلامی مطالعے کا پہلو کیسا ہے؟ وہ یعنی دینی ہے, دینی ہے کہ جس ماحول میں ان کی پرورش ہوئی اور جو انہوں نے کتابیں سنی شروع میں, جو کتابیں پڑھیں حسنی خاندان میں, تو ایک پہلو یہ, وجانب الواقع المریر, اور ایک پہلو تلخ, تلخ واقع صورتحال کا پہلو, جو انہوں نے صورتحال دیکھی کہ عربوں کے بارے میں جو پڑھا تھا اب وہ بالکل بگڑی ہوئی ہے, اسلام کے خلاف زندگی چل رہی ہے نا, تو واقع منے صورتحال, واقعہ المریر منے تلخ, الحلون کی ضد ہے, حلون منے شیریں, مریر منے کڑوا, مرن, مرن کے معنی میں مریرن, الواقع المر, مر بھی کہہ سکتے ہیں اسی مرنی کے معنی میں مریرن. والمشاہد القاسی, اور یہ مشاہد حالات, مشاہد شاہدہ یشاہدو کا کیا ہے؟ یہ مشاہد مفعول کا صیغہ ہے, جو حالت مشاہدہ کر رہے تھے وہ, القاسی سخت, قاسی قسا یقصو سے قاسی سخت, جو سخت حالت ہے اس کا پہلو, تو ان دونوں نے کشمکش پیدا کر دی. ایک طرف تو ان کا ذہن دینی بنا ہوا ہے اور ماحول اسلامی ہے, مطالعہ بچپن کا وہ دینی ہے, اور دوسری طرف دنیا میں دیکھ رہے ہیں تو تبدیلی واقع ہو رہی, تو ان متضاد پہلوؤں نے احدثت هذه الجوانب المتناقضه, اور بین القوسین میں اس لیے لکھا کہ جوانب متناقضہ کی وہ کیا ہے؟ وہ وضاحت ہے, اس کی تفسیر ہے. وہ تو احدثت یہ فعل ہے, الجوانب المتناقضہ فاعل ہے, صراعا کیا بن گیا؟ مفعول بن گیا. ان متضاد گوشوں نے اور متضاد پہلوؤں نے پیدا کر دیا سران, ایک کشمکش پیدا کر دی, فی نفسی ہی ان کے دل کے اندر کشمکش, رد عمل پیدا کر دیا. احدثت سرا, سرا معنی کشمکش, یہ مصدر ہے کس کا؟ سرا کا نہیں, باب مفاعلت کا, سارع یسارع مسارعتا و صراعا, جس قاتل یقاتل مقاتلتا و قتالا, باب مفاعلت کا بھی ایک مصدر اس وزن پر بھی آتا ہے, ایک تو مفاعلہ آتا ہے, ایک
फ़िआल का आता है। तो अहदसत सिराअन, इन मुतज़ाद चीज़ों ने, मुतज़ाद अनासिर ने उनके अंदर कशमकश पैदा कर दी। फ़ी नफ़्सी ही, उनके दिल के अंदर। हव्वल क़लमहू, सिराअन की सिफत है ये, क्या हव्वला, उस कशमकश ने, अजीब कशमकश ने उनके कलम को बना दिया। हव्वला माने बदल देना, उनके कलम को बदल दिया। इला शल्लाल, कलम नहीं रहा, वो आबशार बन गया। शल्लाल माने आबशार, आबशार जानते हैं, झरना अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं, क्यों झरना, वो जो नाइजेरिया का झरना है, वाटर हाँ वही वाटरफॉल, वो जो सात अजायबात में से एक है ना, है क्या नाम है, हाँ कहाँ का है वो, सात अजायब में से एक है, तो वो शल्लाल है, अशल्लाल। तो इसने, इस कशमकश पैदा हो गई, जब कशमकश पैदा होती है तो कलम में रवानी पैदा हो जाती है ना, वही कह रहे हैं हव्वला क़लमहू, कि उनके कलम को बदल दिया शल्लाल में। जैसे जी उनको एक मुजाहिद बना दिया, इस बात ने फ़लाँ साहब को एक मुजाहिद बना दिया। हादल कलाम हव्वला फ़लानन इला बतलिन मुजाहिदीन इला गयूरिन इला मुजाहिदीन, है ना, उनको बदल दिया मुजाहिद में, मतलब इस सूरत में तब्दील कर दिया, यानी ये बना दी। जालहू के मायने में हव्वलहू इला कज़ा, मतलब जालहू इला कज़ा। मदरसे को इस इन हालात ने एक छावनी बना दिया, तो कहेंगे हादिहिल औदाउ हव्वलतिल मदरसता इला सुकनतिन दीनियतिन, है ना, सुकना माने छावनी, हव्वलतिल मदरसता इला सुकनतिन। तो ऐसे ही हव्वला अस्सिराउ, ये हव्वला की ज़मीर लौट रही है सिरा की जानिब, कि ये जो कशमकश पैदा हुई उनके दिल के अंदर, तो इसने उनके कलम को एक झरना झरना बना दिया, आबशार बना दिया। और मेरे दिल में कशमकश पैदा हो गई, तो क्या अरबी बनाएंगे, पैदा हो गई, अहदसा को लाजिम बना दो, हदसा, हदसा फी नफ्सी सिराउन, पैदा कर दिया की अरबी आई अहदसा, अहदसा फी नफ्सी ही सिराउन, तो पैदा होने की आ जाएगी हदसा फी नफ्सी सिराउन, उनके दिल में कशमकश पैदा हो गई। अव्वला क़लमहू, जिस कशमकश ने उनके कलम को बना दिया, इला शल्लालिन, एक आबशार एक झरना बना दिया। यतदफ़्फ़क़ु बिक़ुव्वतिन, अब यतदफ़्फ़क़ु किसकी सिफत आ गई, शल्लाल की, बड़ा लंबा जुमला कर दिया, ताकतवर जुमला हो गया है ना ये जी। सिराअन की सिफत आई अव्वला क़लमहू इला शल्लालिन, फिर अब शल्लालिन की सिफत आ गई, एक ऐसा झरना जो यतदफ़्फ़क़ छलक रहा था, यतदफ़्फ़क़ छलकने को क्या कहते हैं, नहीं अंग्रेज़ी में फ्लो, एफ एल और डब्ल्यू है ना, फ्लो, यतदफ़्फ़क़ उछलना, तो झरना उछलता है ना जी, तो यतदफ़्फ़क़ु बिक़ुव्वतिन, वो ऐसा झरना बन गया उनका कलम जो उछल रहा है, मतलब कलम क्या है, वो मज़ामीन ऐसे निकल रहे हैं उबलते हुए, उछल रहा है, या तदफ़्फ़क़, जैसे उनके दिल में जज्बात उछलने लगे, तो क्या अरबी बनाएंगे, तदफ़्फ़क़त फ़ी नफ़्सी ही अलआवातिफ़, तदफ़्फ़क़त फ़ी नफ़्सी ही अलआवातिफ़, उनके दिल में जज्बात मुजज़न हो गए, तो कहेंगे तदफ़्फ़क़त फ़ी नफ़्सी ही अलआवातिफ़, तो ताकत के साथ जो उछल रहा था झरना, ऐसा कलम, ऐसा शल्लाल बन गया। वह यनहदिरु बिक़ुव्वतिन, शल्लाल क्या होता है, ऊपर से नीचे गिरता है ना, और वो ताकत से नीचे गिर रहा है, ऊपर शल्लाल ऐसे ही गिरता है, ऊपर पहाड़ियों से नीचे गिरता है झरना,
झरने की सिफत बनाई, तो जो ताकत से नीचे गिर रहा है ऐसा झरना हो गया। इनहदारा किसको कहते हैं? ऊपर से नीचे गिरने को, और नीचे से ऊपर चढ़ने को साइदा, साइदा सऊद, सऊद ऊपर और हदूर नीचे। तो इनहदारा हदूर में आना और साइदा सऊद में जाना, सऊद व हदूर। तनज़ुल को इनहदार कहते हैं, क्योंकि नीचे आता है ना, इनहदार। इनहदारत हुकूमतुल मुस्लिमीन, मुसलमानों की हुकूमत किस में चली गई? तनज़ुल में। यहाँ गिरने के मायने में, वो झरना ताकत से गिर रहा है ऐसा झरना बना दिया। फसदरत हादिहिल मकालातु, तो उनके कलम से ऐसे मकालात फिर सादिर हुए। उस ये मकालात जो इस किताब में आए ना, ये इसका पस मंज़र बता रहे हैं इस किताब का, कि ये किताब में जो मकालात हैं ये कैसे इतने ताकतवर मकालात कैसे निकल गए उनके कलम से, तो बता रहे हैं। ती उसलूब इन कवी इन मुलतहिब, ये मकालात ताकतवर और शोला जन उसलूब में है, मुलतहिब भड़कते हुए, भड़कीले उसलूब में। इल्तहाबा यल्तहिब माने भड़कना, और अरबी क्या आएगी इल्तहाबा की, और अरबी दूसरा इश्ताला, इश्ताला सारा भी कह सकते हैं। साइरिन फी उसलूबिन कवीन साइरिन मुश्ताइलिन जी। तो भड़कीले उसलूब में मकालात शाया हो गए। जो भड़कीला उसलूब हर कश्मकश का नतीजा होता है, दिली कश्मकश का नतीजा होता है। जब आपके अंदर कोई कश्मकश पैदा होगी और कोई रद्दअमल पैदा होगा, कोई जज्बा पैदा होगा, आप तकरीर करेंगे तो वो भड़कीली होगी ना तकरीर। आप किसी भी, अगर आप बहुत परेशान हो गए हैं, सूरत हाल से तंग आ गए हैं, कश्मकश पैदा हो रही है, फिर आप तकरीर करेंगे तो वो अल्फाज क्या होंगे? वो अंगारे बरसेंगे। तो ऐसे ही है, इनके कलम से शरारे बरस रहे थे, बिजलियाँ कौंद रही थी। फिर उसलूब इन कवी इन मुलतहिबिन, ताकतवर उसलूब में उन्होंने मकालात लिखे। जो उसलूब ताकतवर और भड़कीला हर नफ्सियाती कश्मकश का नतीजा होता है, वह नतीजा तो कुल्ले सराइन नफसिन राफ़क़त हो, लेकिन सिर्फ कश्मकश पैदा होने से कुछ नहीं होता है। कोई आदमी ज़बान ही नहीं जानता तो अब पैदा होगा, बस वो गुस्सा करेगा, अरे ये क्या हो रहा है, अरे क्या हो रहा है, अंदर से कुछ कह नहीं पा रहा है, कहना बहुत चाह रहा है लेकिन कह नहीं पा रहा है। तो उसके बाद क्या भी है, वो ताकतवर कब बनेगा कि कश्मकश के साथ राफ़क़त कुदरतन बयानिया, तकल्लुम की सलाहियत भी उसके साथ शामिल हो गई हो, उस कश्मकश के साथ क्या भी शामिल हो गई हो। राफ़क़त हो किसकी सिफत है? असरा, और कुदरत बयानिया मतलब तकल्लुम की सलाहियत, उस कश्मकश में ये सलाहियत भी हो, कुदरा, कुदरा बयानिया बयान करने की कुदरत भी शामिल हो गई हो। राफ़क़ा युराफ़िक़ु माने हम नवा हो जाना, हम नवा और हम ज़बान हो जाना, रफ़ीक बन जाना, बयान की ताकत भी उसकी रफ़ीक बन गई हो। वक़लम सयाल रशीक, और जी कश वो कैसा रशीक माने दिलचस्प और मोह लेने वाला और ख़ूबसूरत, सयाल कलम भी हो गया और रशीक माने ख़ूबसूरत, मोह लेने वाला कलम भी शामिल हो गया उसके साथ। वसरवतुन लुगविया, और ज़बान का ख़जाना और दौलत और सरवत मतलब जो ज़बान की बहुतात, कलिमात की दौलत, अरबी ज़बान का बड़ा ख़जाना भी उसके साथ शामिल हो गया हो, तो फिर वो ऐसे ही मकालात शाया होते हैं उससे। वहादल उसलूब लहू क़ीमतुन, ये जो उसलूब है इनका भड़कीला उसलूब है बहुत, इसकी अपनी कीमत है। फी इकाज़ी शुरूर, शुरूर को बेदार करने में, अब जो पढ़ने वाला है ना उसके अंदर भी वो जज्बा पैदा हो जाता है। तो हादल उसलूब यानी अलसलूब अलकवील मुलतहिब लहू क़ीमतुन, इस उसलूब की अपनी अहमियत और कीमत है।
शुऊर को क्या करने में, बेदार करने में। कितने अच्छे अच्छे अल्फाज हैं ये सब, ये सब जज्बाती अल्फाज हैं। कोई आप जज्बात ज़ाहिर करना हो तो वो सब इसी तरह से ज़ाहिर होते हैं। अलहबा अयक़ज़ शुऊर, अलहबा अलजमरता फिन्नुफूस, अंगारा भड़का दिया। तो शुऊर को बेदार करने में, व फ़ी तहरीक नुफूसी वलअक़ूल, और अक्ल को और दिल को महमेज़ करने में और हरकत देने में, हर्रका माने हरकत देना, उसका बड़ा किरदार होता है। वह मुहारबत मुरक्कब नक्स, मुरक्कब नक्स कहते हैं एहसास कमतरी को, एहसास कमतरी का मुकाबला करने में। एहसास कमतरी जानते हैं, मतलब आप ये सोचे कि हम तो यार तो ये जो दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है हम तो जानते ही नहीं, हम तो मदरसे के पढ़े हुए हैं, दुनिया के पास तो बहुत सारी चीज़ें हैं, हमारे दामन में तो कुछ नहीं है। किसी को क्या कहते हैं, एहसास कमतरी, अपने आप को कम समझना। तो इनके अंदर जो एतिमाद है इस्लाम पर, अगर ये कोई एहसास कमतरी वाला पढ़ेगा तो उसके अंदर भी वो एहसास पैदा हो जाएगा कि नहीं हमारे पास सब कुछ है, उसके अंदर ख़ुद एतिमादी पैदा हो जाएगी। एहसास कमतरी का मुकाबला करने से क्या पैदा होती है, खुद एतिमादी, खुद एतिमादी। और जब ये आवर हो जाता है, खुद एतिमादी क्या बन जाती है फिर, एटीट्यूड माने अच्छा घमंड, वो एहसास बरतरी क्या हो जाता है, वो एहसास बरतरी, वो फिर वो बन जाता है दूसरी तरफ। वो है एहसास कमतरी एक बुराई है और एहसास बरतरी दूसरी बुराई है, बीच में क्या, खुद एतिमादी, दीन पर एतिमाद वो है। तो हादल उसलूब लहु क़ीमतुन फ़ी इक़ाज़ शुऊर, ये उसलूब अपनी कीमत रखता है शुऊर भड़काने में और नफ्स और अक्ल को महमेज करने में और मुरक्कब नक्स यानी एहसास कमतरी का मुकाबला करने में। व इआदत सकत सिकत बिसलाहियत रिसाला, और अपने पैगाम की सलाहियत पर एतिमाद बहाल करने में, पैगाम से मुराद दीन, अपने दीन की सलाहियत पर क्या बहाल करने में एतिमाद। सिका माने एतिमाद, इआदा माने बहाल करना। यजब अलैना अन नुईद सिकता बिल इस्लाम इला कुलूबिल मुस्लिमीन, क्या मतलब होगा कि हमें मुसलमानों के दिलों में इस्लाम पर क्या बहाल करना चाहिए, एतिमाद बहाल करना चाहिए। अन नुईद सिकता बिल इस्लाम, अन नुईद सिकता इला अनफुसिना, हमें अपने दिल में क्या करना चाहिए, एतिमाद बहाल करना चाहिए फिल बिल इस्लाम। वसे पसे लगा क्या आता है, बा, तो सिका एतिमाद बहाल करना बड़ा इसका काम होता है, इस उसलूब की कीमत होती है। एतिमाद बहाल करने में अपने पैगाम की सलाहियत के मुतालिक, वल उम्मा और अपनी उम्मत की सलाहियत के मुतालिक, वल एतिजाज़ बिल क़ियम वल मफाहीम, और अपने अखलाक व किरदार और जो वैल्यूज़ हैं अपनी दीनी, वल मफाहीम और दीनी मानी, अल एतिजाज़ उन पर क्या क्या बहाल करना, अल एतिजाज़ माने अल एतिजाज़ भी किसी का मुरादिफ है, सिकाही का मुरादिफ है, सिका माने भी एतिमाद और एतज़ा भी ही मतलब इज्जत करना, नहीं इज्जत महसूस करना, फ़ख्र करना, फ़ख्र करना अपने अकदार और अपने वैल्यूज़ और अखलाक पर क्या करना, फ़ख्र करने को बहाल करता है ये। आप कहेंगे हमें अपने दीन पर फ़ख्र है, तो अरबी में कैसे बोलेंगे, नअतज़ु बिदीनिना, नअतज़ु बिदीनिना, नअतज़ु बिकुरआनिना, हमें अपने कुरान पर क्या है, एतिमाद है। तो वो फ़ख्र अच्छा है, ये फ़ख्र कुरान पर फ़ख्र होना, ये अपने नफ्स पर नहीं है, ये अपने दीन पर है। नअतज़ु बिल अख़लाक़िल इस्लामिया, हमें इस्लामी अख़लाक़ पर क्या है, फ़ख्र है, तो उसको एतिज़ाज़ कहते हैं। एतिज़ाज़ भी सिका ही जैसा लफ्ज़ है, सिका माने एतिमाद और एतिज़ाज़ माने भी फ़ख्र। तो दीन पर फ़ख्र करना अच्छी बात होती है, नफ्स पर फ़ख्र करना बुरी बात। अरब लोग जब किसी का वेलकम करते हैं, किसी की इज्जत करते हैं, कहते हैं नअतज़ु बिकुम, हमें आप पर फ़ख्र है,
कि आप जैसा शागिर्द हमें मिला है, या आप जैसा रफ़ीक हमें मिला है, या आप जैसा उस्ताद मिला है, तो आप किसी को कहेंगे हमें आप पर फ़ख्र है, नअतज़ु बिकुम, नअतज़ु बिस्तिक़बालिकुम, हमें आपका इस्तकबाल करते हुए क्या महसूस हो रहा है, फ़ख्र महसूस हो रहा है। तो इआदतुल इअ्तिज़ाज़ बिलक़ियम, वो उसलूब क्या करता है, क़ियम यानी अपने वैल्यूज़ वल मफाहीम और जो इस्लामी मानी और अख़लाक़ हैं उनसे फ़ख्र करने को वो बहाल करता है, ख़ुसूसन इज़ाकाना मुदअमन, ख़ास तौर से जब उस उसलूब में वो उसलूब मुअय्यद हो जाए, बिद्दलाइल, दलाइल से और वसाइक़ बराहीन से क्या हो जाए, मुअय्यद हो जाए, मुदअमन मुअय्यद, दअअमा युदअइमु माने क्या देना, सहारा देना, मुदअअमन जिसको क्या दिया गया हो, सहारा दिया गया हो, ये मुदअअमन किसकी सिफत बन रहा है, उसलूबन की, यानी हाज़ल उसलूब लहू क़ीमतुहु ख़ासतन इज़ाकाना मुदअअमन, ये उसलूब ख़ास तौर से जब वो उसको सहारा दे दिया जाए दलाइल का भी वल वसाइक़ और बराहीन का, वसाइक़ कहते हैं दस्तावेज़, दस्तावेज़ी बातें उसके साथ शामिल हो जाए, जुड़ जाएँ, तो मुदअअम, जैसे हाज़िहिल मदरसतु मुदअअमतुन बिलहुकूमा, मतलब ये है कि ये गवर्नमेंट एडेड है मदारिस, तो मुदअअम कहते हैं एडेड को, हाज़िहिल मदारिस मुदअअमतुन बिलहुकूमा, ये उनसे एड पा रहे हैं, किससे, हुकूमत से, मुदअअम कहते हैं एड पाने को, मुअय्यद भी क्या, कवी हो जाना, ताईद हासिल हो जाना, तो जबकि वो उसलूब मुदअअम और मुअय्यद हो जाए दलाइल से और दस्तावेज़ों से, मुसल्लह और मुसल्लह हो जाए शवाहिद और तजारिब से, तो फिर और ताकतवर हो जाता है, वही तलीअतु कुल्लि इस्लाहिन व इन्क़िलाब, वही और हुआ भी कह सकते हैं, ये उसलूब ऐसा लिखना, ऐसी तहरीरें, ये हर इस्लाह और इनकलाब का पेश खेमा होती हैं, जब भी कोई इनकलाब पैदा होता है तो ऐसे लिखने वाले, ऐसे खुताबा पैदा होते हैं जो इंसानों के अंदर चिंगारियां भड़का देते हैं, तो फिर वो इस्लाह के लिए तैयार हो जाते हैं, इनकलाब रूनुमा हो जाता है, तो ये जो कुदरत बयानिया है और ऐसा कलम है, ये चीज़ें ही तलिया, तलिया माने पेश खेमा होती हैं, मुकदमा होती हैं, कुल इस्लाह व इनकलाब, हर इस्लाह का और हर इनकलाब का, वराइद कुल नहज़तिन व तकद्दुम, और हर तरक्की और तत्वुर की ये क़ियादत करती हैं चीज़ें, राइद माने कायद होती हैं, वहुल उसलूब, और ये वही उसलूब है जिसकी मदद लेते हैं अलखुतबा, तकरीर मुकर्रर मुकर्ररीन वलकुत्ताब, और जिसकी मदद ली है राइटरों ने फिल असरिल इस्लामी अल अव्वल, इब्तिदाई दौर में उन्होंने इसी उसलूब में बात कही है, वस्ताना भी सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी, और सैयद जमालुद्दीन अफ़गानी ने इसी से मदद ली है, और उनके जो एक दोस्त थे रफ़ीक शेख मोहम्मद अब्दुहु, उन्होंने भी इसी उसलूब से, उसलूब से मुराद वो ताकत और भड़कीला उसलूब, इसी से मदद ली है, अलउरवतुल वुस्का के मकालात में, अलउरवतुल वुस्का पहला पर्चा निकला था मिस्र में, जो ये सिहाफत का वो आगाज़ हुआ है ना नेपोलियन के हमले के बाद, तो ये अलवक़ायुल मिस्रिया अलउरवतुल वुस्का, इन लोगों ने मकालात लिखे थे, उसी से ये फिर बेदारी आई, वरना तो ये ग़ुलाम बन गए थे सारे ममालिक इस्लामी रूस और फ्रांस के, तो फिर इन लोगों ने सहाफ़त के ज़रिए मकालात लिखे, रशीद रिज़ा मिस्री और सैयद कुतुब, ये मोहम्मद अब्दुहु, जमालुद्दीन अफ़गानी, और भी रिफ़ात अख्तावी ओदबा पैदा हुए, उन्होंने क्या किया, बेदार किया उम्मत को, तो शेख मोहम्मद अब्दू ने इसी उसलूब से मकालात लिखे अलउरवतुल वुस्का के अंदर, अल्लती अशअलतिल आलम अल इस्लामिया, और वो जो मकालात थे उसने आलम इस्लामी को गर्मा दिया, अशअला माने भड़का दिया, हमासतन जोश से, व हमीयतन और हमीयत से, व हमलतिल हुकूमतिल गर्बिया, और जो मगरिब की हुकूमतें थी साम्राजी, तो हमलत उनको उभार दिया, आलमन दुखूल या कि अपने दखल अंदाजी रोक लें, अब आलम इस्लामी में क्या कर रही थी, ये कब्ज़ा जमा रही थी, ये मगरबी साम्राजी ताकतें
अब जब उम्मत बेदार हो गई ना तो फिर वो लोग पसवा हो गए, पीछे हट गए, फिर सारे ममालिक धीरे धीरे क्या हो गए, आज़ाद हो गए, इनसे रूस से और फ्रांस से सारे ममालिक आज़ाद हो गए। तो हुकूमत मगरबी ताकतों को इस्तेमारी माने साम्राज्य जानते हैं, जो गैरों के मुल्क में कब्ज़ा करते हैं, जैसे यहाँ बरतानिया का कब्ज़ा था, ये सब क्या थी साम्राज्य, मिस्र में था, फ्रांस का जो नेपोलियन ने हमला किया, ये सब साम्राज्य ममालिक हैं, फ्रांस रूस। तो इन हुकूमतों को आमादा किया अला मन दुखूलिहा कि वो अपनी दखल अंदाज़ी रोक लें, फिल अख्तार लती कानत तहकुमुहा उन ममालिक में जिसमें उनकी हुकूमत चल रही थी, वलाइबत दौरन और इन मकालात ने बड़ा किरदार अदा किया, ला युस्तहानु बिकीमती ही जिसकी कीमत को कम नहीं समझा जा सकता, युस्तहानु माने तोहीन नहीं की जा सकती उसकी, फी इकाज़ी शुऊर इस्लामी इस्लामी शुऊर भड़काने में और सियासी बसीरत पैदा करने में, वाई माने शुऊर, वाई माने भी वा यही कहते हैं किसको समझने को फहम, वा अलवायुल इस्लामी कहते हैं इस्लामी शुऊर को, मा हाजी सिमतिल बारिज़ा लिहाज़ी मकालात ये जो नुमाया वस्फ़ है, सिमतुन माने इम्तियाज़, ये जो नुमाया इम्तियाज़ है इन मकालात का जो अभी हमने बताया, फ़इन्ना तदउ के भड़का देते हैं ये जज्बा, लेकिन साथ साथ ये अमीक गौर व फ़िक्र की भी दावत देते हैं, व तुग़ज़्ज़िल फ़िक्रता क़ल्ब को भी ग़िज़ा पहुँचाते हैं और फ़िक्र को भी ग़िज़ा पहुँचाते हैं, व तफ़्तहु आफ़ाक़न जदीदतन लिलफ़िक्र इस्लामी और फ़िक्र इस्लामी के नए आफाक खोलते हैं ये मकालात जो इस किताब में हैं, व तुज़व्विदुल आमिलीन फ़ी मजालि दावत वल फ़िक्रति इस्लामिया और तुज़व्विदु ये मकालात ज़्यादे राह देते हैं, ज़व्वदा माने ज़्यादे राह देना, ज़्यादे राह देते हैं अल आमिलीन जो कारकुन हैं दावत के मैदान में और फ़िक्र इस्लामिया के मैदान में, उनको ज़्यादा राह देते हैं, बेबाज़ मालूमात जदीदा बाज़ नई मालूमात का तोशा देते हैं, वह वसाइका और बाज़ दस्तावेज़ी मालूमात देते हैं, वह हक़ाइका और हक़ाइक़ पेश करते हैं ये मकालात मगरबी तहज़ीब के मुतालिक और मादी फ़लसफ़ों के मुतालिक, व मदा इफ़लासिल ग़र्ब और बताते हैं ये तुज़व्विद यानी ये पेश करते हैं मुहैया करते हैं कि मगरब के अफलास की हद कितनी हो गई है, मदा माने किस हद तक मगरब मुफलिस हो गया है, मदा कहते हैं हद को, मा मदा तासीर अल कुरान की क़ुलूबिन नास यानी कुरान के असर की क्या हद है, तो मदा इफ़लासिल ग़र्ब मगरब की अफलास की हद कितनी हो गई है, वक्त वख्तियारी ही और उसके हैरान होने की, व सआमती और उसके बोर होने की, व ख़वाही अर्रूही और रूहानी खोखलेपन की क्या हद हो गई है, इसको बता रहे हैं कि मगरिब अब खोखला हो गया है, खुआ कहते हैं खोखलेपन को खुआ, और खावी कहते हैं जो खाली हो जाए और खुआ उन खाली होना, खविया यखवा खुआ अन तो रूहानी खोखलापन, वमा युआनी ही और मगरिब किन परेशानियों से दो चार है, आना युआनी माने दो चार होना, मा मौसूला है और जिनसे मगरिब दो चार है, मिन अजमात ट्रेजडियाँ हैं, अजमतुन कहते हैं ट्रेजडी को, ट्रेजडी जानते हैं बड़ा बहरान, तो जो जिन ट्रेजडी का शिकार है वो मगरिब, वो उकद और जिन गिरहों का, उकदा माने गिरह, गिरह कहते हैं जिसको कोई खोल ना सके मतलब मुश्किल, जिन नफ्सियाती गिरहों का और मुश्किल मुश्किल ही के मायने में उकदा उकदा गिरह जिसको खोलना मुश्किल हो जाए उनका शिकार है वो, फाइनल कातिब लेकिन राइटर ये जो है इस किताब के यईश वो ऐसी ऐसे मुल्क में ज़िंदगी गुजार रहे थे यानी हिंदुस्तान में, कदिकतवा बिनारिल ग़र्ब जो ख़ुद मगरिब के साम्राज्य की आग में जल रहा था, क्योंकि यहाँ भी तो बरतानिया का कब्ज़ा था, कहाँ अंग्रेज़ों का हिंदुस्तान में, इकतवा मैंने जल रहा था वो बिनारिल ग़र्ब मगरिब की आग में उनका ग़ुलाम बना हुआ था, वखाज़ल मारकत अलफ़िक्रियत अलहज़ारियत सियासियत और ये हिंदुस्तान ये फ़िक्री मारके में घुस रहा था तहज़ीबी और सियासी, अल्लती क़ामत जो मारका खड़ा था वहमियत और जो गर्म हो गया था, फिर शिबुल क़ारत हिंदिया हिंदो पाक में, शिबुल क़ारा कहते हैं बर्रे सगीर को, अल क़ारा कहते हैं बर्रे आज़म को और शिब हो के मैंने बर्रे आज़म जैसा तो मायने क्या हो गए बर्रे सगीर, अल क़ारा मैंने बर्रे कबीर बर्रे आज़म
और शिबहो के मायने क्या हो गए, बर्रे सगीर। बर्रे सगीर से मुराद क्या होता है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, उसको अरबी में कहते हैं शिबहुल कारा। तो कारा असल बर्रे आज़म को कहते हैं, बर्रे आज़म कई ममालिक पर मुश्तमिल होता है, तो ये भी एक छोटा बर्रे आज़म है, तो इसलिए इसको कहते हैं शिबहुल कारा, बर्रे आज़म जैसा। सुम्मा खरज मिन शाबुल मुस्लिम, फिर मुस्लिम पब्लिक, शाब माने कौम, कौम मुस्लिम इस मार्के से निकल गई, यानी वो जीत गई जंग और उन्होंने अपने हिंदुस्तान को क्या कर लिया, आज़ाद कर लिया। फिर मुस्लिम कौम इस मार्के से निकल गई मुहतफ़िज़न बिजुज इन कबीर मिन शख्सियती, हिफाजत करते हुए अपने तशख़्ुस की, जुज इन कबीर अपने तशख़्ुस में से अक्सर हिस्से की क्या करते हुए, हिफाजत करते हुए। मुतज़न बि हज़ारती, और अपनी तहजीब और अपने अख्लाक व अकदार पर क्या करते हुए, फ़ख्र करते हुए। ख़बीरन बि मवाज़ ज़ुफ़ फ़िल ग़र्ब, और मग़रिब कौम के अंदर क्या कमज़ोरी के पहलू हैं, व मसावी ही, और मग़रिब की क्या बुराइयाँ हैं, इससे बाखबर हो गई वो, क्योंकि उनसे लड़ाई लड़ी ना, तो वो समझ गए कि अंग्रेज़ों के क्या कमज़ोर पहलू हैं, मवाज़ ज़ौफ़ क्या है, यानी कमज़ोर पहलू क्या है। वो मसावी, सू उनसे मसावी बना है, उसकी बुराइयाँ क्या हैं, जैसे हुस्न उनसे महासिन, ऐसे सू उनसे क्या, मसावी। महासिन का ज़िद क्या है, मसावी। महासिन माने खूबियाँ, मसावी माने कमियाँ। व क़िस्सत फ़शली व इख़फ़ाक़ी, और मग़रिब की नाकामी का, व इख़फ़ाक़ी और उसके फेल हो जाने का, फशल माने फेल हो जाना, इख़फ़ाक़ माने नाकाम हो जाना, मग़रिब के फेल होने और नाकाम होने का क़िस्सा क्या है, इससे वाकिफ़ हो गई मुस्लिम कौम। फ़ी हल्लिल क़ज़ाया अल-मुआसिरा, मौजूदा मसाइल को हल करने में वो नाकाम है, इसको समझ गई। फ़अक्सबहु कुल्लु ज़ालिका, इन सब बातों ने मोहम्मद हसनी रहमतुल्लाह अलैह को बख्श दिया। अक्सबहु माने अता कर दिया, कमा कर दे दिया, मतलब अता कर दिया। अक्सब माने कमा कर देना, इन चीज़ों ने उनको दे दिया। सिकतन बिदावती, अपनी दावत पर एतिमाद। वक़ुवतन फ़ी किताबाती, और अपनी तहरीरों में ताकत। वक़ीमतन लिमा यकुल, और कौल में कीमत। वयदुली, और दावत में कीमत आ गई उनके। तो इसी माहौल के क़िस्से की रोशनी में और इसी तरबियत की रोशनी में, वल अहदास, और इन्हीं हादसात और तजरबत की रोशनी में, वल मयूल, इन्हीं जज्बात और वल आवातिफ़ और मशाइर, वल अहदाफ और इन्हीं मकासिद, वल मुसल और इन्हीं अकदार और अखलाक की रोशनी में, व सिदक़िन निया, इसी हुस्न नियत के रोशनी में, व हुस्निल मकसद, और इसी मकसद के अच्छे होने की रोशनी में, यम बगी अन्नक़रा, हमें ये मकालात पढ़ना चाहिए इसी पस मंज़र में कि कैसे लिखे गए हैं, कैसे शख्स ने लिखे हैं, किन हालात में लिखे हैं। तो इन्हीं मकासद के तहत हमें ये मकालात पढ़ना चाहिए। कुतिबत, जो मकालात लिखे गए हैं मुख्तलिफ़ अवकात में, अवकातिन शत्ता, तहतानावीन मुख्तलिफ़, अगरचे उनके अनवान अलग अलग हैं, अनवान मुख्तलिफ़ होने के तहत लिखे गए हैं, लेकिन तजमा बैनहा, लेकिन सब मकालात को जमा करती है एक यूनिट, एक यूनिट सबको क्या करता है, जमा करता है। अनावीन मुख्तलिफ़ है लेकिन एक यूनिट जमा करता है। वो वहदत क्या है कि सही इस्लामी फ़िक्र का मनहज, सब में वो एक ही रूह सरायत की हुई है, एक ही यूनिट है इस्लामी फ़िक्र। व दावत इलल हक़, और हर हक़ की दावत, और सिरात मुस्तकीम की दावत, हैं सब अलग अलग लेकिन एक यूनिट, एक इकाई, एक रूह, एक जज्बा सब में कार फरमा है जो सबको जोड़ रहा है, वो है अल मनहजुल इस्लामी सही, अल फ़िक्र सही, अद दावत इलल हक़, इलल इस्लाम मिन जदीद। यही समझ गया, मयूल माने जज्बात, एहतियार माने हैरान होना।